अस्सलामुअलैकुम और वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आप सबके। मेरी दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी रहें शाद और आबाद रहें। तो जनाब, आज मैं आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ जो किसी भी तरह की खांसी, जो किसी चीज़ से फ़ायदा ना हो रहा हो, या जो भी आपने एंटीबायोटिक्स ली हैं या जो भी आपने टोटके करे हैं और आप को लग रहा है कि किसी भी दवा से आपकी खांसी नहीं जा रही है, तो उसके लिए ये बेहतरीन इलाज है। तो इसके लिए हमें जो चीज़ें दरकार हैं वो है शहद और अदरक। सिर्फ ये दो चीज़ों से हमारी रेमेडी तैयार होगी। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये एक अदरक का पीस लेंगे। ये देख लें, बस एक टुकड़ा आपने लेना है अदरक का। और ये आप इसको थोड़ा सा किसी भी वज़नी चीज़ से, बेलन हो या जो भी आपके घर में इमामदस्ता है, ये जो भी, ये मैंने यहाँ बेलन लिया है, तो इससे मैं इसको थोड़ा सा कूटूँगी। तो ये हमने कूट लिया है, ये देखिए। अब देखते हैं हम नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है। तो ये आप कोई भी स्टील की प्याली वगैरह ले लें। ये तो तकरीबन मैंने 2 टेबल स्पून जो है वो शहद ले लिया। अगर आपके पास ओरिजिनल शहद है, खालिस शहद है, तो वो तो बहुत ही बेहतरीन है। तो ये 2 चमचे मैंने शहद के लिए। अब देखिए आगे का स्टेप क्या रहता है हमारा। अच्छा जी, तो ये मैंने फ्लेम ऑन कर लिया था। तो अब ये फ्लेम के ऊपर हम रख देंगे इसको, और इसको उस वक्त तक पकाएंगे जब तक इसके अंदर बबल्स ना आ जाए। कोशिश कीजिएगा कि कोई स्टील का ही बर्तन लें ताकि उसके अंदर आप आराम से इसको गर्म भी कर सकें। और फ्लेम बिल्कुल स्लो रखिएगा वरना आपका बर्तन भी जल जाएगा। तो ये शहद हमारा जो है वो बहुत गर्म है इस वक्त। तो हम नींबू का जूस निकालने वाला जो ये तई, इसको हमने ले लिया है। उसके अंदर हमने जो अदरक को चॉप किया था, हाथ से जो कूटा था, वो हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसको प्रेस करके और इसका रस इसके अंदर ऐड करेंगे इस तरह। ये देखिए, ये जितना भी इसमें निकलता है ना, आप इसके अंदर ये देखें, 6-7 कतरे ही निकलेंगे इसके अंदर, और यही बहुत है इसके अंदर। अब ये बाद में आप चाहें तो इसको और थोड़ा सा प्रेस करें। ये देखें, इसको प्रेस करेंगे आप जितना, ये देखें, ये जिस भी तरह की खांसी हो, जैसी भी खांसी हो, और किसी चीज़ से आपको फ़ायदा ना हो रहा हो, तो आप ये रेमेडी करके ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको इसका कितना इफ़ेक्ट हुआ है। इंशाल्लाह आपको ये रेमेडी मेरी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। और ये हो गई तैयार। अब आप इसको मिक्स करके, आपने खाना इस तरह है कि आपने मिक्स करके इसको बिल्कुल सोते टाइम आपने ये लेना है,
और उसके बाद ना पानी पीना है, ना चाय पीनी है, ना ही कुछ खाना है। बिल्कुल सोते टाइम आपने ये करना है और उसके बाद आपने सो जाना है। ये 2-3 दिन करें, इंशाल्लाह आपकी जैसी भी खांसी होगी वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।